अस्सलाम वालेकुम, फिर से लाइव हैं। नाइकॉन Z50 की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं 1650 के साथ जो किट है। ये के स्टूडियो फ्रॉम वॉल्टन, इन्होंने हमसे बाय किया है। खुरम भाई ने परचेज़ खुरम किया भाई है। ने। ये हमारे बड़े अच्छे कस्टमर हैं, ठीक है। और और Z50 ये इन्होंने लिया है 1650, इन्होंने लेस कर दिया है। इनको चाहिए 2470। Z50 की हम अनबॉक्सिंग करेंगे। कंपनी वारंटी, कैमट्रॉनिक्स की ऑफिशियल वारंटी है इसकी। ये इसका वारंटी कार्ड वारंटी पेस्ट है कार्ड, नीचे। ठीक है। क्रॉप सेंसर बॉडी है, ये 4K वीडियो प्रोवाइड करती है। मिररलेस। ये नाइकॉन प्रीमियम कार्ड, प्रीमियम मेंबरशिप कार्ड है इसका। और ये इसकी बैटरी मॉडल चेंज है, ENEL 25। ये लेंस का वारंटी कार्ड है। यूज़र मैनुअल, फोन स्टूल, चार्जर अडाप्टर, डॉक्टर चार्जर का, नेक स्ट्रैप, निकॉन Z नेक स्ट्रैप, डाटा केबल, USB केबल, चार्जर है MH32। MH32। नाइकॉन Z50 मिररलेस क्रॉप सेंसर बॉडी, 4K वीडियो। Z50 मिररलेस 4K। ये LCD सेल्फी मोड भी बनता है इससे। ब्लॉगर्स वगैरह के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। यूट्यूबर्स के लिए बड़ी ज़बरदस्त मशीन है जी ये ले कैमरा जो है मुबारक हो। आपको नहीं मुबारक, हमें भी मुबारक हो। 2470। चौबीस 70 नाइकॉन F4 अपर्चर है इसका। खुरम भाई बताएं ज़रा कैमरे का साइज़ और कैमरे की फील कैसी है, कैमरे के बारे में रिव्यूज़ दें। मैंने पूरा देखा है इसको, नेट पे सर्च किया, लेकिन सामने मुझे ये पता लगा कि ये नाइकॉन में ये जो मिररलेस बॉडी है ये बहुत ज़बरदस्त है। और पुरानी बॉडियाँ तो हमने यूज़ की हैं ऑब्वियसली, लेकिन अब कुछ जो नया आ रहा है उनको भी हमें ऑब्वियसली लेना चाहिए। चलो थैंक यू। ओके, कंग्रेचुलेशन। हाँ जी, कैमरा कैसा